لكم في الروح. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، صدق الله العظيم. قال نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا مهد له. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. میرے ایمانی بھائیوں، عزیز نوجوانوں، ابھی آنے والے اپریل کی 6 تاریخ کو منگل کے دن ہمارے یہاں صوبائی اعتبار سے الیکشن ہے. آج کے بیان میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں واقعات کا سہارا لیتے ہوئے اسی کے سلسلے میں کہ یہ ووٹ دینا جو ہمارا فریضہ کام ہے، اس کی کیا حیثیت ہے، قرآن اور حدیث کی روشنی میں یہ سمجھانا چاہوں گا. یہ بیان اس عنوان میں اس لیے کہ نمبر ایک، لوگوں کو اس کے بارے میں سننے کا موقع نہیں ملتا، یا بیانات میں ایسے ٹاپک اٹھاتے ہی نہیں. نمبر دو، اس لیے تاکہ مسلمان کو معلوم ہو جائے کہ اس کا تعلق بھی اس کے اپنے مذہب اسلام کے ساتھ ہے. نمبر تین، تاکہ مسلمان مرد ہو یا عورت، کوئی بھی غفلت اور لاپرواہی میں رہ کر گناہ کے شکار نہ ہو جائے، ان کو اپنا فریضہ سمجھ میں آئے، ذمہ داری کے ساتھ اپنے فریضے کو وہ نبھا سکے. انہی مقصدوں کے خاطر اس عنوان کو طے کیا جا رہا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے، یہ جو دین اسلام ہے، جس کو فالو کرنے سے، جس راستے میں چلنے کی وجہ سے میں اور آپ مسلمان کہلاتے ہیں، اس اسلام کے اندر بچے کے پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک، موت تک کی زندگی کے تمام شعبوں کے بارے میں، ہر جز کے بارے میں، ہر پارٹ کے بارے میں ڈیٹیل اور تفصیل کے ساتھ احکام بتائے گئے. اس کو یہ بھی بتایا گیا کہ تو استنجا کو جاتا ہے تجھے بیٹھنے کا طریقہ دے، یہ بھی بتایا گیا کہ ناخن کب اور کتنے دنوں کے اندر کاٹنا ہے، یہ بھی بتایا گیا کہ اپنے سر کے بال کیسے رکھنا ہے، داڑھی کیسے رکھنا ہے، مونچھ کیسے رکھنا ہے. جہاں کی چھوٹی چھوٹی باتیں بھی بڑے قابل غور کے ساتھ مسلمان کی رہنمائی کرنے کے طور پر بتائی گئی ہیں، وہاں پر یہ بھی بتایا گیا کہ پورے عالم کے اندر تجھے حکومت کیسے کرنی ہے. اگر تجھ کو حکومت کرنی ہے تو حکومت کے قانون کیا ہیں، اس کے علاوہ طریقے کیا ہوتے ہیں، تو اگر حاکم ہے تو کیسا رہے، تو اگر محکوم ہے کسی اور کی حکومت میں تو رہتا ہے تو تیرا حق کیا، تجھے کیسا جینا چاہیے، یہ تک بھی تفصیل کے ساتھ بتایا گیا ہے. یہ ہے مذہب اسلام. جس اسلام کو ہم فالو کرتے ہیں، ہم تو ایک نقطے کے برابر بھی اس اسلام میں اضافہ کرنے کے بھی قائل نہیں، کم کرنے کے بھی قائل نہیں، ریڈیوس کرنے کے بھی قائل نہیں. بالکل ہم مانتے ہیں ہمارا ایمان، تبھی ہم مومن مسلمان ہوں گے کہ جیسا اسلام الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت نازل کر کے اللہ نے صاف بتلا دیا، ایمان دین اسلام کو کامل اور مکمل کر دیا گیا. اب قیامت تک دین اسلام میں کسی ایک نقطے کے برابر کسی کو کم بھی نہیں کیا جائے گا، بڑھایا بھی نہیں جائے گا. اسلام کو زمانے کے اعتبار سے چینج کر لیں گے، چلو بدل لیتے ہیں ماحول کے اعتبار سے. ایک حقیقت آپ جان لیں، پورے ہندوستان کے اندر، یا کہیں آپ کو پوری دنیا کے اندر، جتنے بھی مذہب کو فالو کرنے والے ہیں، سارے لوگ اپنے مذہب کی حقیقت سے، جو اس کی روح ہوتی ہے، اس سے کئی سال پہلے رہتے ہیں. اپنے زمانے کے اعتبار سے، موجودہ دور کے اعتبار سے وہ چینج کرتے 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 ان کے اپنے دھرم اور مذہب کے اندر جو چیزیں نہیں تھیں وہ ساری چیزیں لا لی، جو چیزیں تھیں اس کو نکال دی تھی، ان کو اس سے کوئی فرق پڑتا بھی نہیں. پوری دنیا کے اندر اگر اپنے مذہب سے، دین سے ایک قدم بھی آگے پیچھے نہیں ہونے والی اگر کوئی قوم ہے، تو وہ میرے اور آپ، ہم لوگوں کا جو اسلام دین ہے، ہم مسلمان ہی وہ ہیں جو ایک رتی برابر بھی آگے پیچھے نہیں ہوئے. اس کی وجہ کیا، ہم ہر چیز کو مذہب کے آئینے میں دیکھتے ہیں کہ جس طرح تمہارا اور میرا نام مذہب کے لحاظ سے مسلمان ہے، ویسے ہم اپنا کام بھی دیکھتے ہیں کہ مذہب کے لحاظ سے میرا یہ کام جائز کہ ناجائز، مذہب کے لحاظ سے میرا یہ کام فرض ہے یا گناہ حرام ہے، مستحب ہے، سنت ہے، نفل ہے. مسلمان ہر چیز کو جان کر کرتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے
से राजी है तो मैं ये करूंगा। वो ये देखता है कि अल्लाह के रसूल इससे नाराज थी तो वो बचने की कोशिश करता है। आपको मिसाल देकर मैं समझाता हूँ, आपको मालूम हो गया कुरान और हदीस की रोशनी में उलमा ने आपको मसला बताया, आपको ये मसला बताया गया असर की नमाज। असर की नमाज से पहले चार रकात सुन्नतें, सुन्नतें बहुत कदर नहीं। आपको मालूम है, आप में से हर एक को ये मसला मालूम है, सुन्नतें बहुत कदर नहीं है, वो गैर बहुत कदर है, पर लोग तो अफजल है, नहीं पढ़ा तो कोई हरज नहीं, ये आपको मालूम हो गया। तो अब असर की नमाज पढ़ने वाले मुसलमानों की जो तादाद है उसमें बहुत मुश्किल से सौ में असर की फर्ज नमाज पढ़ने वाले मुसलमानों में से 5 या 10% ही ऐसा होंगे जो असर से पहले की 4 रकात सुन्नत भी पढ़ते होंगे। उन्हीं उनको मजहब के लिहाज से इसका क्या दर्जा है मालूम हो गया, तो उसके अतबार से उस ऑप्शन को इस्तेमाल कर लेते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो गलत करते हैं, जब अल्लाह ने इख्तियार दे रखी है, मर्जी है, तो उसको इस्तेमाल कर लेते हैं। फजर, फजर से पहले की सुन्नत, जोहर से पहले की सुन्नत का भी है, मिसाल के वास्ते एक ले लेता हूं मैं, फजर से पहले की सुन्नत। मुसलमानों को मालूम हो गया मेरे मजहब इस्लाम में फजर की नमाज फर्ज है, उससे पहले 2 रकात सुन्नत, सुन्नत मुअक्कदा है, लाजमी तौर पर पढ़ना है, वो नहीं पढ़ने से फुरा फुरा बड़ी सजा के बारे में हदीस क्या कह रहा है, पढ़ने की वजह से इतना ज्यादा दर्जा सवाब मिलता है। जब उसको मालूम हो गया, आप देख लो 100 में 90 या 95% कह सकते हैं जो भी फजर पढ़ने वाले हैं वो सुन्नत 2 रकात जरूर पढ़ते हैं, जरूर पढ़ते हैं। जो जो भी फजर पढ़ने वाले हैं 90% मुसलमान फर्ज फजर के पढ़ने वाले ये सुन्नत भी जरूर पढ़ते हैं। उनको मालूम हो गया कि मजहब के लिहाज से मेरे इस्लाम का दर्जा क्या, यही असल चीज। मुसलमान अपने मजहब में इसका क्या मकाम मर्तबा है ये जब जान लेता है तो उसके लायक वो अमल भी करता है। ये जो हमारा मजहब इस्लाम के जो कानून है, इस कानून में हम चाहते हैं कि जो भी कानून इंडियन लॉ के हिसाब से, इंडिया के हिंदुस्तान के संविधान के हिसाब से, हिंदुस्तानी आईन के हिसाब से, जो मजहबी एतबार से जो इख्तियार मुसलमानों को मिले हैं, मुस्लिम पर्सन अल्लाह के उनवान से आप सब जानते हैं, जो इख्तियार मिले हैं उसको बचाना, उसकी हिफाजत करना तुम्हारा और मेरा फर्ज है। उसके लिए वो उनको बराबर ठीक जगह पर इस्तेमाल करना भी हमारे लिए फर्ज है, क्योंकि इसी के जरिए से हिंदुस्तानी आईन की हिफाजत, हिंदुस्तान का दस्तूर और आईन भी महफूज रहेगा तो हमारे मुस्लिम पर्सन अल्लाह भी महफूज। तो ये वोट देने का काम कैसा है, इसकी क्या हैसियत है, इसका क्या मकाम आता है? तो उलमा कुरान और हदीस की रोशनी में बड़ी तहकीक करके गौर फिक्र करके जो बातें बताएंगे उनमें से 4-5 बातें हैं। उनमें से सबसे पहली बात उलमा ने तहकीक करके ये बताई है कि ये जो वोट देना है एक गवाही है, एक गवाही है, विटनेस, साक्षी बनते हैं हम जाके गवाही देते हैं। कुरान करीम में मुसलमानों को अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युह अल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन बिल-क़िस्त शुहदा लिल्लाह वलव अला अन्फुसिकुम अव अल-वालिदैन। गवाही देने का मौका आ जाए तो सच्ची गवाही देना, सच्ची गवाही देना, चाहे वो तुम्हारे तुम्हारे रिश्तेदार तुम्हारे खानदान के खिलाफ भी क्यों ना पड़ जाए। मेरा खानदान, मेरा बच्चा, मेरा भाई, मेरे माँ बाप बोल के गलत साइड नहीं लेना, सच्ची गवाही देना। एक मतलब हुजूर अलैहिस्सलाम मस्जिद में बैठे हुए थे, सहाबा सारे के सारे बैठे हुए, सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह सबसे बड़ा गुनाह कुफ्र और शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शहादतुज़्ज़ूर, झूठी गवाही देना। कुरान करीम ने भी हमको बताया ला तक्तुमु शहादा, गवाही को कभी न छुपाओ। गवाही, गवाही देना मेरा फरीजा है और गवाही दिए बगैर खामोश रह जाना गवाही को छुपाना है, गवाही को छुपाना हराम। कुरान ने बताया ला तक्तुमु शहादा वमन यक्तुमहा फइन्नहु आथिमुन क़ल्बुहु आथिमुन। खुद कुरान साफ कहता है कि गवाही नहीं देना गुनाह है। बात में बात आदत ही है, इसलिए मैं कह देता हूँ वोट का दिन जब आएगा मंगल के दिन तमिलनाडु के एतबार से सीएम और एमएलए वगैरह के इंतखाब का एक इलेक्शन, सूबाई सतह पर होने वाला एक इलेक्शन, इस मौके पे जाके वोट देना हमारा एक फरीजा कुरान करीम की आयत की रोशनी में हमने देखा। महज ये कहते हुए बात करो वोट हजरत आजम पॉलिटिशन में सियासत में ढलता है, वोट भी मेरी निगाह में ढलता नहीं है, इसलिए करके आप अगर वोट दिए बगैर रह जाएंगे तो जो दुश्मनों में से बड़ा दुश्मन होगा वो जीतकर कामयाब हो रहा आ जाएगा सिर्फ इसलिए कि तुमने वोट नहीं दिया। नंबर 1,
किसी भी किस्म की सुस्ती या कांजली करते हुए वोट दिए बगैर नहीं रहना, न मुसलमान मर्दों को न मुसलमान औरतों को, सबको जाना है, जाके वोट देना। नंबर दो, ये कहते हुए कि सियासत तो गंदी गंदी नारी है, वो तो गाना गाते हैं ठहर है, उस पर जाके किसी को वोट देने से क्या किसको भी वोट देते दिल नहीं करता, ये तुम्हारा दिल नहीं करेगा, तुम्हारा एक वोट न जाने की वजह से गलत आपने अगर चुनकर आ जाएगा तो तुमने गोया अपनी पूरी कौम के साथ धोखा दिया, तुमने अपने पूरे कौम का नुकसान पहुंचाया। ये काम हरगिज नहीं होगा, सुस्ती में कोई काम नहीं। 5 साल के लिए हम पर हुकूमत करने वाले को हम चुनते हैं, तो इसके लिए ज्यादा से ज्यादा, मैं जरा ज्यादा ही कहता हूँ, 5 घंटे भी हमको अगर जाके लेन में खड़े होना पड़ जाए, धूप में खड़े होना पड़ जाए, बहुत गनीमत है। सिर्फ 5 घंटे की भी अगर कुर्बानी देकर 5 साल हम पर हुकूमत करने वाले को हम सही आदमी को हम मुंतखब कर देते हैं तो बहुत बड़ी बात है। हम सिर्फ अपने को नहीं, अपने शरीयत और अपने इस्लाम, अपने आगे आने वाली जो नस्ल है उन सबके इस्लाम की हिफाजत, दीन और ईमान की हिफाजत करते हैं, उसके लिए सस्ता सौदा है। कुरान करीम ने बताया गवाही के लिए जब बुलाया जाए गवाही दिए बगैर रुक जाना नहीं जाना ये भी गुनाह। वला यरब शुहदा इदा वादू, जब गवाही के लिए बुलाया जाए हमारे हाथ में वोटर आईडी कार्ड हमको सीट भी ना के दे दिया जाएगा, तुम्हारा फुला वार्ड में फुला जगह पे तुम्हारा वोट डालने का है हाथ में आ जाता है, तो गोया गवाही की पर्ची हमारे हाथ में आ गई। अब हमको गवाही के लिए बुलाया जा रहा है, कुरान की रोशनी में आप समझे, मैं आपको जो कह रहा हूँ कुरान की रोशनी में समझे। कुरान ने कहा ला यरब शुहदा, गवाही देने से इनकार करके खामोश नहीं बैठ जाना, मर्द हो या औरत खामोश नहीं बैठ सकते हैं, गुनाह हो जाएगा। इदा मा दुउ, जब उनको गवाही के लिए बुलाया जाए पहुंचना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, जाके गवाही देनी पड़ेगी। दूसरी हैसियत उलमा मुफ्तियान किराम ने कुरान और हदीस से तहकीक करके बताया कि ये जो वोट देना है नंबर दो इसकी हैसियत है वकालत। हमें कहा कि वकील बना जाए, आप देखो आपको मालूम होगा हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में, उन कोर्ट के अंदर क्या होता है, किसी आदमी का कोई मामला होता है, केस होता है, तो वो एक वकील को हायर करता है, पैसे देता है, वो उसकी फीस उसकी वो मांगी जो रकम है वो देता है, देकर उसको कोर्ट में अपना केस लड़ने के लिए भेजता है। इसलिए पूरे हिंदुस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में अब एक आदमी को ऐसा बता दें जो ये कहे भाई मैं हाई कोर्ट के इस वकील को, सुप्रीम कोर्ट के इस वकील को मेरे केस लड़ने के लिए इसलिए भेज रहा हूँ ताकि मेरा खूब पैसे हजारों लाखों के पैसे लेकर वो जाए, मेरा केस हार करा जाए, मुझे हरा कर मेरा केस हार करवा जाए, कोई भी एक आदमी नहीं बता सकता। ये वोट के मामले में हम क्यों ऐसी लापरवाही करते हैं, 5 साल के लिए अपना एक वकील हम मुंतखब करते हैं अपने वोट के जरिए से, हम एक नुमाइंदा अपना एक नुमाइंदा खासिद हम मुकर्रर करके उसके अंदर भेजते हैं इन सभा के अंदर कि ये यकीन ये बनकर जाके ये मेरे लिए मेरी कौम के लिए मजलूमों के लिए मदद करेगा, ऐसे आदमी को तो आप मुंतखब करके भेजते हैं। आपके हाथों में वो जो सियाही का डब्बा लगाया जाता है वो इस बात की अलामत है कि आपने सही आदमी को वकील बनाया, अगर उसमें हमने खियानत की किसी भी सूरत को रखकर आप ऐसे आदमी को ऐसे आदमी के हक में वोट देंगे जिसकी वजह से मजलूमों की मदद होगी, जिसकी वजह से जालिमों का जुल्म खत्म होगा, जो ये अहद करके आया है कि मैं मजहबी एतबार से सबको आजादी दूंगा, जिसकी वजह से हिंदुस्तान के संविधान की लाख की इंडियन लाख की हिफाजत होगी, ऐसे आदमी को आपको मुंतखब करना जरूरी। यही सारी चीजें बुनियादी चीजें कुरान करीम के अंदर कई आयतें मैं आपको बताऊं, कई आयतें कई हदीसें हैं वकालत की है। नंबर 3 ये बताया जाता है कि ये जो वोट हम देते हैं ये अमानत है, अमानत। एक आदमी मेरे पास लाके 50,000 रकम दे दिया, बोला कि ये मेरी रकम है अमानत रखो, 1 महीने के बाद आके ले लेता, तो मुझे 2 काम, एक तो उसकी हिफाजत करना, नंबर 2 जब वक्त वो आ जाएगा उसी को जाके देना मेरा जिम्मा। अब ऐसे वक्त में वोट की स्लिप मेरे हाथ में आती है तो मैं अमीन बनाया गया अल्लाह की तरफ से कि मुसलमान जमीन के अंदर खुलफाउल्लाह खलीफतुल्लाह अल्लाह के खलीफा हैं जमीन के अंदर, इनको किसी इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा, अल्लाह ने हुक्म दिया जब तुम्हारे पास अमानत हो वो अमानत को हकदार तक पहुंचाओ, ये हमारे ऊपर फर्ज है। जो आदमी जीते और वो बराबर खिदमत करेगा जो हकदार है उसी को अगर मैं वोट देता हूँ तो उसका मतलब ये है कि मैं अमानतदारी के साथ चल लिया, अगर मैं जो हकदार नहीं है पैसे देकर कोई तोहफा देकर या अपने मजहब वाला लेकर
या अपनी पार्टी वाला है, अपने खानदान वाला है, अपनी बस्ती वाला है, किसी भी वजह से मैं एक जालिम को अगर वोट दे दिया तो मैं अमानत में खियानत की। हदीस में है ला ईमाना लिमन ना अमानत रस, जिसके पास अमानत जारी है उसके पास ईमान ही नहीं। ईमान ही की नफी कर दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपको मैं बताऊं, मुझे याद आता है दिलचस्प वाकया, मैं ये जो आपको कह रहा हूँ ना अमानत के बारे में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी दूरअंदेशी के साथ मुसलमानों को बड़ी होशियारी बेदारी के साथ रहना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाते हैं। कई वाकया मेरे चंद अनामी बहुत पसंदीदा है, उसमें एक उनवान यह है कि मुसलमानों का ताल्लुक गैरों के साथ। इसके बारे में अक्सर बयान करता हूँ, आज मुसलमानों का ताल्लुक गैरों के साथ जो खराब हो रहे हैं, हम इस्लाम को गोया हीरा है नाक साफ बनकर बैठ गए, ना हम इस्लाम से पैदा होता है इस्लाम पर अमल करते 100%, ना गैरों को उसके बारे में बताते कि अल्लाह क्या कुरान क्या रसूल को नहीं बताते। इसकी वजह से आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर जो खराब अमल गैरों के दिलों में मुसलमानों के खिलाफ जो भड़काया जाता है, पैदा किया जाता है, उसकी बड़ी गलती हमारी दूरी ही है गैरों से, नंबर एक। ये मेरा बहुत पसंदीदा उम्मा। दूसरा उम्मा जो मैं अक्सर करता हूँ हर जगह के अंदर मुसलमानों में बेदारी, एक उम्मा ने मुस्तकिल कई जगहों के अंदर बयान किया हूँ मुसलमानों में बेदारी। उसी में से एक वाकया मुझे याद आ गया, मैं कहता हूँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ तशरीफ ले गए मक्कतुल मुकर्रमा से, वहाँ तशरीफ ले गए, मक्के में इतने सालों से मेहनत, कोई इस्लाम कबूल नहीं करता, बड़ा जुल्म हो रहा है, सारे मुसलमानों को मारा दबाया जा रहा है, चलो ताइफ में कोशिश करते हैं। ताइफ के सफर में अल्लाह के रसूल गए, वहाँ जो कुछ भी जुल्म हुआ आप जानते हैं, लेकिन वहाँ से मायूसी के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कतुल मुकर्रमा लौटते हैं। मक्का सिटी है, बॉर्डर के बाहर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को कहकर मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर रहने वाला है काफिर सरदार, गैर मुस्लिम सरदार, उसके पास आदमी भेजते हैं, उसका नाम है मुतइम बिन आदि, गैर मुस्लिम मगर बड़ा बहादुर, बड़ा सरदार का फर्क, बहुत बड़ा मेंबर मक्के के कुरैश काफिरों में से, तो बड़ा आदमी था, उस कबीले को सारे कबीले वाले मानते भी थे, बड़ा आदमी मुतइम बिन आदि, उसके पास अल्लाह के रसूल एक पैगाम है, बोले कि अपने ताइफ से मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर आ रहा हूँ, मक्के की काफिरों को पता चल गया मैं ताइफ में जाके मेहनत कर रहा था, अब यहाँ दोबारा मेरे ऊपर जुल्म ढाएंगे, तो मुझे तुम्हारी सिक्योरिटी चाहिए, अमन, उसको उर्दू में कहते हैं अमन, मैं तुम्हारे अमन का परवाना लेकर आपकी हिफाजत में, आपकी सिक्योरिटी में मैं अपना घर तक अपने कबीले तक पहुंचना चाहता हूँ, मुझे आपकी सिक्योरिटी की जरूरत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दरख्वास्त को वो कबूल किया, कबूल करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात अपने घर में रुकाया। तारीख की किताबों के अंदर ये वाकया है, मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ अच्छी तरह समझें आप इसको, अब समझें, और इस बात को मेरा दिल तो चाहता है कि जो मुसलमानों के बारे में ये वोट के बारे में ये जो मसाइल हैं, मेरा दिल तो चाहता है कि पूरे मुसलमानों तक, बल्कि पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों के कानों तक ये खबर पहुँचे, क्या चीज़ है, क्या हकीकत है, इसको जानना ज़रूरी है, क्योंकि मुसलमान बड़ी गफलत में, मैं कहना नहीं चाहता लेकिन बात आती है आपकी बेदारी के लिए, आपके इल्म के लिए, जानकारी के लिए बता रहा हूँ, दलित अकलियत माइनॉरिटी में, मुसलमान माइनॉरिटी में, लेकिन सारे दलितों के वोट कौन से भी स्टेट में आप ले लो, किसी भी स्टेट में ले लो, सारे दलितों का वोट एक जगह जमा होके जाता है, लेकिन मुसलमान का वो हाल नहीं, मुसलमानों के वोट हर स्टेट के अंदर कम से कम तहकीक हो, गुज़श्ता वहाँ जो इलेक्शन हुए थे ना उसके बाद तहकीक करके जो लोग बताए थे उसमें ये बताया गया कि हर स्टेट में मुसलमानों के वोट कम से कम चार जगहों पे डिबेट हो जाते हैं, तकसीम हो जाते हैं, कम से कम मैं कहता हूँ चार जगहों पे तकसीम, उस वक्त एक पाँच छः साल पहले का पूरे मुसलमान 22 करोड़ मुसलमान, लेकिन उसमें से वोट देने वाले सिर्फ 50% मुसलमान वोट दे देंगे, अब जो 50% अब तो बढ़ जाएगा परसेंट, ये पहले के 6-7 साल पहले की बात है, ये 50% मुसलमान जो वोट देते हैं उनमें कभी ये हाल, हर स्टेट में उनके मुसलमानों के वोट 3 या 4 हिस्सों में डिवाइड हो गए। अब किसी भी पार्टी को मुसलमानों को मनाने, मुसलमानों को खुश करने की फिक्र ही होती, वो पीछे पड़े रहते दलितों के, दलित की मन्नत समाजत करना, उनके एरिया में पूरी चीजें पार्क भी लगा दो, लाइट भी लगा दो, रोड भी अच्छे कर दो, सारे इंतजाम टैंक का फुला का सब चीज उनको मनाने के पीछे पड़ी रहती पूरी पार्टी, क्यों, उनको मालूम है इन सब का वोट बिखरता नहीं है, एक ही जगह जमा होकर मिलता है, उनकी सपोर्ट की वजह से हम हुकूमत में आ सकते हैं, हम रूलिंग पार्टी बन सकते हैं, इसलिए उनके मनाने के पीछे पड़ता नहीं, पर हम लोगों के पीछे पड़ता नहीं, खुद हम
तीन तीन चार चार हिस्सों में बढ़ने के आदि हो गए, बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। गुजस्ता बार कर्नाटक वगैरह के अंदर इलेक्शन हुए थे, उस वक्त की कारगुजारियां जो आई बिल्कुल अजीब, बड़ी हैरत, बड़ी बेजरती पैदा कर देने वाली हालत है। वक्त के तकाजे के खाते मैं अभी वाकई के अंदर आ जाता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रात वहाँ उस काफिर के घर कियाम की, दूसरे दिन मक्का पूरे कबीलों के दरमियान से पार होते हुए अपना कबीला पहुंचे। सात बेटे, छह या सात बेटे थे मुतीम बिन आदी के, सब नंगी तलवार लेकर दरमियान में हुजूर अलैहिस्सलाम ने चारों तरफ से सिक्योरिटी गार्ड की तरफ हिफाजत करते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाकर पहुंचा दिए। अब मुझे सिर्फ एक पॉइंट के बारे में आपको समझाना है। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह अन्हु है और बड़े बड़े जुर्मंद, बड़े जरी बहादुर सहाबा हैं, ओके हुजूर चाहते तो उनकी सिक्योरिटी में, उनकी हिफाजत में जा सकते थे। मौका ऐसा था कि सारे गैर मुस्लिम कबीलों के दरमियान से गुजरता। अब हुजूर अलैहिस्सलाम ने बड़ी दूरंदेशी के साथ, आज सियासत के अतबार से मुसलमानों की जो हालत है ना, अल्लाह के नबी ने हम लोगों की रहबरी कर दी, रास्ता बता दिया अल्लाह के रसूल ने, ऐसे वक्त में करना क्या है। सिद्दीक अकबर ने होने के बावजूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर अमल लिया है तो, अगर अमल लिया है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक काफिर के अमल में, दरमियान में अबू सुफियान उस वक्त मक्के के सरदार वैसे मुसलमान नहीं हुए थे, आगे खड़े हो गए, क्या हो गई तू, क्या इनकी हिफाजत करके ले जा रहा है मोहम्मद की, क्या तूने अमन दी है क्या? तो मुतीम बिन अली ने कहा हाँ मैं अमन दिया हूँ, मैं मेरी हिफाजत का मैं वादा किया हूँ। ठीक है, अगर तूने अमन दे दिया, हिफाजत का वादा कर दिया है तो ठीक है, मैं कुछ नहीं करूँगा, ले जाकर पहुँचा दे। मुझे कहना क्या, मुसलमान वोट देना भी फरीजा नहीं, फर्ज में जो आपको बता रहा हूँ, वकालत, शहादत, अमानत, शफात, जो कुछ भी बता रहा हूँ, इसमें आप ये समझे जो जालिमों के जुल्म को ख़त्म करे, मजलूमों की मदद करेगा, सिर्फ मुसलमानों के नहीं तमाम मजलूमों की जो मदद करेगा उसको वोट देना हमारा जिम्मा है। आयत करीमा है मईश्वा शफातन हसनत यकुल्लहु नसीबुम मिन्हा, तुमने किसी की सिफारिश की, वो जाके अच्छा काम किया तो उसके करने का, अच्छे काम का पूरा सवाब तुमको भी मिलेगा। वमईश्वा शफातन सईअत यकुल्लहु किफ्लुम मिन्हा, तुमने सिफारिश करके वोट देकर एक आदमी को आगे भेजा, वो जाके खराब काम किया, वो जुल्म किया तो उसके जुल्म में पाई पाई का हिसाब करके वो गुनाह में आपका भी हिस्सा हो। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा में बेदारी नसीब फरमाए और अपना इस फरीजे को जानकर मुस्लिम मर्दों को भी, खवातीन को भी, सबको अपने राय दहिंदगी का जो जिम्मेदारी फरीजा है उसको अदा करने की आफियत के साथ तौफीक नसीब फरमाए। आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जो हजरात सुन्नत नहीं पढ़े, सुन्नतों से फारिग हो जाए।